الحمد لله पर असाद रश्क करता है ऐसी फलक फलक पर रश्क करता है फलक ऐसी जमीन पर असाद जिस पे दो चार घड़ी जिक्र खुदा होता है। मेरे अजीज साथियों आप तमाम हजरात का इस रश्क फलक और बज़्म रश्क मलाइका में महफिल में जोक दरजोक तशरीफ लाना और हमारी हकीर सी दावत पर अपनी तमाम अहम और ज़रूरी मसरूफियात को छोड़कर यहाँ कदम रंजा फरमा कर इस महफिल के रौनक में इजाफा करना, ये वो चीज़ें हैं जिनसे हम बेहद ममनून व मशकूर हैं। सामईन वैसे तो आज के इस प्रोग्राम के हवाले से ये समझा जाता है कि किसी अंजुमन का इफ्तिताही प्रोग्राम है, किसी बज़्म का पहला इजलास है, किसी एक महफिल की शुरुआत हो रही है और किसी जलसे का आगाज़ हो रहा है। लेकिन किसी शायर ने कहा, ए अहले नज़र ज़ोक़ नज़र खूब है लेकिन, ए अहले नज़र ज़ोक़ नज़र खूब है लेकिन, जो शय की हकीकत को ना देखें वो नज़र क्या। मोहतरम सामईन जब हम इसको किसी और पहलू से देखते हैं तो हमें कुछ और ही नज़र आता है, हकीकत शय की नज़र से देखते हैं तो ये आज के सुनहरे मौके पर इस बज़्म के बज़ाबता जलसे का आगाज़ कर दिया जाए।
मैं मुनासिब बल्कि ज़रूरी समझता हूँ कि सदर जलसे का इंतखाब की हसन रिवायत पूरी कर दी जाए, क्योंकि मजहब इस्लाम ने इसका पाबंद अहद बनाया है कि जिस जमात का कोई अमीर न हो उसकी जमीयत शेराजा बिखर जाता है, जिस मंजिल का कोई कारवा न हो वो मंजिल भूल भुलैयों में खो जाता है। इसी के पेश नज़र आज के इस जलसे की सदारत, इस अज़ीम शान इजलास की सदारत जनाब हाजी अलीमुद्दीन साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो इस इजलास की कार्रवाई को आगे बढ़ाने में हमारा तआवुन फरमाए। जनाब हाजी अलीमुद्दीन साहब से गुजारिश करता हूँ। अब मैं कलाम इलाही की तिलावत से जलसे का बाकायदा आगाज करता हूँ। ये वो कलाम इलाही हैं जिसकी एक आयत अगर पहाड़ पर नाजिल हो जाती तो पहाड़ फटकर रेजा रेजा हो जाता। इसे कलाम इलाही ने समाज की जहालत को इल्मियत से और गैर मुतमद्दन कौम को मुतमद्दन कौम से। अब मैं किसी बिना ताखिर के इस जलसे का आगाज करता हूँ। मैं किरत के लिए सऊद खान इबन मोहम्मद राशिद खान को इस शेर के साथ आवाज़ देता हूँ। जह उल्फत में हमने पूछा तिलावत करें कहाँ से पहले, जह उल्फत में हमने पूछा तिलावत करें कहाँ से पहले, तो हर एक आयत पुकार उठी यहाँ से पहले यहाँ से पहले। अजीज़म मोहम्मद सऊद, अशरफ ويوفوا الزكاة
وذلك دين القيم صدق الله العظيم. ما شاء الله جیسے ہمارے مکتب کے طالب علموں نے بڑے ہی خوبصورت انداز سے قرآن کی تلاوت کو پیش کیا. اب میں بنا تاخیر کے جلسے کو اور آگے بڑھاتا ہوں. ہم سب جانتے ہیں کہ کلمے کے دو جز ہے، جس کا دوسرا جز ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ہے، اور خدا کے بعد جو سب سے مقبول و معروف ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جن کے طفیل میں یہ دنیا سجائی گئی، کائنات سواری گئی، سارے عالم کو ان کے صدقے میں بنایا گیا. وہ اگر نہ ہوتے تو نہ یہ زمین ہوتی، نہ آسمان ہوتا، نہ یہ چاند ہوتا، اور نہ یہ سورج ہوتا. الغرض محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. اسی شخصیت کی تعریف اور بڑائی بیان کرنے یعنی نعت پاک پیش کرنے کے لیے میں زنیروں کو آواز دیتا ہوں. میں بشرا کو آواز دیتا ہوں کہ وہ نعت پاک. ابے باجی کا ننڈا دے رہے کیا؟ ہماری پڑھ رہے سب بچوں کو بلا. کیا بولے تم؟ بولو. وہی بولو تو میں حاجی صاحب پورا مائک چالو کرانے نہیں دی مسجد کا، مسجد کے اندر کا مائک چالو کرانے نہیں دیے. یعنی ان کا کہنے کا مطلب ہے بدعتی لوگوں اوپر کا چالو کرو، لوگوں کو پتہ چلے. بچے تیار ہیں اپنی سوچ؟ ہاں سب تیار ہے لیکن یہاں نہیں آئے. چلیے میں اور آگے چلتا ہوں. اب میں کلمے کے لیے محمد رضوان کو آواز دیتا ہوں کہ وہ باجی کا نہیں نا کھانا کھا رہے بولتے کھانے کھلا. سب ہے لسٹ بنی ہوئی ہے. سارا آواز نہیں جا رہی نا، یہ والا صرف جو ہے نا اتنا لمبا کرو مت، بہت ٹائم ہو گیا. صرف نام پکارو، کیا کرنا ہے یہاں سے پکار دو، ادھر ہو جا. لیکن یہاں ایک وہ لگا دوں نہیں وہ کور بھی کرے گا. ٹھیک ہے آ گئے. ہاں بس نہ تو کرت تک تھا، بس اس کے بعد نام ہی پکارنا اپنے کو، بس تاکہ لوگوں کو. ہاں تمہارے گھر پہ ہے؟ تمہارے گھر پہ ہے لڑکی زنیرا؟ میرے بغیر چشمے کے دکھتا نہیں. ہاں بشرا نعت پاک کے لیے آ جائے. میں اس بچے کو اس شعر کے ساتھ آواز دیتا ہوں. اللہ کی سرتابہ بلند قدم شان ہے یہ، اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، انسا نہیں انسان وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان کہتا ہے میری جان ہے یہ. جب حسن دا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. چاہے تو اشاروں سے اپنے کائیں پلٹ دے دنیا کی، چاہے تو اشاروں سے یہ شان خدمت گاروں کی، سردار کا عالم کیا ہوگا. یہ شان خدمت گاروں کی، سردار
वक्त हलीमा दाई के दरबार का आलम क्या होगा, जब हुस्न खान का जलवा नुमा अनवार का आलम क्या। तेरी आसमान से अरी जबान में यानी कुरान पाक मोहम्मद की शान में, यानी कुरान पाक मोहम्मद की शान में बहकी जबान तो बनी न जाएगी, गुस्ता किया न करना मोहम्मद की शान में, गुस्ता किया न करना मोहम्मद की शान में। उतरी है आसमान से अरबी जबान में यानी कुरान पाक मोहम्मद की शान में, यानी कुरान पाक मोहम्मद की शान में। आकर फरिश्ते इत्र छिड़कते हैं प्यार से, जिक्र रसूल होता है जिन मकाबान में, यानी कुरान पाबान में, यानी कुरान पाक मोहम्मद की शान में, यानी कुरान पाक मोहम्मद की शान में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहम्मद रिजवान को आवाज़ देता हूँ कि वो कलमा को पेश करें। बचने की ताकत
नेक काम करने की कुवत अल्लाह की तरफ से है, जो बहुत बुलंद अजमत वाला है। चारों कलिमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। तर्जमा, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है और उसका कोई शरीक नहीं और उसी के लिए बादशाहत है और उसे तमाम तारीफें हैं। वह जिंदगी देता है और वही मौत देता है, भलाई उसी के कब्जे कुदरत में है और वो हर चीज पर कादिर है। पंजुम कलिमा इस्तग़फ़ार, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अन उशरिका बिका शैअन व अना अअलमु बिही व अस्तग़फिरुका लिमा ला अअलम। तर्जमा, ए अल्लाह, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ इस बात से के मैं तेरे साथ किसी को शरीक करूँ इस हाल में के मैं इसको जानता हूँ, इस गुनाह से भी मैं माफ़ी चाहता हूँ जिसको मैं नहीं जानता। ईमानी मुजमल, आमंतु बिल्लाह कमा हुआ बि अस्माइहि व सिफातिहि व कबिलतु जमीअ अहकामी। तर्जमा, मैं ईमान लाया अल्लाह पर जैसा के वो अपने नामों और सिफतों के साथ है और मैंने उसके तमाम अहकाम कबूल किए। ईमान मुफस्सल, आमंतु बिल्लाह व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि वल कद्र खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बासि बादल मौत। तर्जमा, मैं ईमान लाया अल्लाह पर और उसके फरिश्तों पर और उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर और कयामत के दिन इस बात की अच्छी तकदीर अल्लाह ताला के तरफ से होती है और मौत के बाद उठाए जाने पर। अनिशा को आवाज देता हूँ। आपकी इनामत दिखा देते हैं बच्चों की हौसला अफजाई करने से बहान अल्लाह करके और एक दो ताउन के जरिए से الله وبركاته والله الذي أسمع الحسنى فادعوه بها الرحمن بہت رحم کرنے والا اللہ ہی کے اچھے اچھے نام ہیں بس تم ان کو انہی ناموں سے پکارو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے ان ناموں کو یاد کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ الرحمن بہت رحم کرنے والا، الرحیم بڑا مہربان، الملک حقیقی بادشاہ، القدوس برائیوں سے پاک ذات، السلام بے عیب ذات، المؤمن امن و امان دینے والا، المہیمن نگہبان، العزیز الزبردست، الجبار سب سے زبردست، المتکبر بہت بڑائی والا، الخالق جان ڈالنے والا، البارئ پیدا کرنے والا، المصور صورت بنانے والا، القہار بڑا بخشنے والا، الغفار بڑا غصے والا، الوہاب خوب دینے والا، الرزاق روزی خوب دینے والا، الفتاح رزق و رحمت، الفتاح رزق و رحمت کے دروازے کھولنے والا، العالم بہت وسیع علم والا، القابض روزی تنگ کرنے والا، الباسط روزی خوب دینے والا، الخافض پست کرنے والا، الرفیع بلند کرنے والا، المعز عزت دینے والا، المزمل ذلت کرانے والا، السمیع خوب سننے والا، البصیر سب کو دیکھنے والا، الحاکم اور سب کا حاکم، العدل
نہایت انصاف کرنے والا اللطیف بڑا لطیف لطف و کرم کرنے والا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب میں اس کے بعد پانی کی سنت اور اس کے آداب مکالمے کے ذریعے سے پیش کرنے کے لیے تحریمہ منجوم اور سامعوں کو آواز دیتا ہوں. جب کوئی ایمان والا کھڑے ہو کر پانی پیے اس کو کس طریقے سے کہا جائے کہ جو پانی بیٹھ کے پیو جو پانی بیٹھ کے پیے گا اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی کامیاب کرے گا اور آخرت میں بھی کامیاب کرے گا. یہ دونوں کو دیکھو الگ الگ مائک میں. अरे ठहरिए, अरे ठहरिए, रुक जाइए बाजी. अरे क्या हुआ? अरे मैंने क्या गुनाह किया जो आप मुझे इतनी जोर जोर का चिल्ला रही हो? मैंने क्या आपका सर फोड़ दिया? गुस्सा ना करे बाजी, आप खड़े होकर पानी पी रही थी. तो क्या क्या खड़े होकर पानी पीना गुनाह है? हाँ बाजी, खड़े होकर पानी पीना गलत है और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ. नीस खड़े होकर पानी पीने की बहुत से जिस्मानी नुकसान भी है और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खैर खवाई के पेश नज़र हमको पानी पीने का सही तरीका भी बताया है. तो पानी पीने का तरीका और उसकी सुन्नतें क्या है? पानी पीने की सुन्नतें ये है, दाएं हाथ से पीना, नंबर दो बैठकर पीना, नंबर तीन देखकर पीना, नंबर चार बिस्मिल्लाह पढ़कर पीना, नंबर पाँच तीन सांस में पीना, नंबर छः पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना. शुक्रिया बहन, आपने तो मुझे पानी पीने का तरीका तो उसकी सुन्नतें बता दिया. वैसे ये सब बातें आपने कैसे सीखी है? मैंने पानी पीने का इस्लामी तरीका और इसके अलावा ज़रूरी बातें मकतब अमीरुल्ला वांजरा पीली नदी नागपुर शाख दारुल उलूम मोमिनपुरा से सीखी है. हम सब मिलकर ये याद करते हैं कि आज के बाद सुन्नत के मुताबिक ही पानी पिएंगे. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु. खड़े होकर पानी पिए तो उसको किस तरीके से समझाना कि जो सुन्नत पर अमल करेगा, जो अल्लाह की नबी की सुन्नत को जिंदा करेगा, अल्लाह उसे दुनिया में भी कामयाब करेंगे और आखिरत में भी कामयाब करेंगे. अब मैं बिना ताखिर के सलाम के आदाब और उसकी फजीलत के लिए, यानी जब एक ईमान वाला दूसरे ईमान वाले से मिले तो सलाम के आदाब और उसके मायने क्या है उसको मुकालमे के जरिए से पेश करने के लिए मोहम्मद अब्दुल्ला को और मोहम्मद राशिद को दावत देता हूँ. गर्दिश कर रहे हैं, क्या मेरे सवालों का जवाब दोगे? इंशाअल्लाह राशिद भाई, अगर मेरे इल्म में होगा तो मैं जरूर दूंगा. अब्दुल्ला भाई, सलाम क्या है और उसके कलिमात और माना क्या है? राशिद भाई, सलाम एक दुआ है और उसके कलिमात और माना ये है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु. तुम पर सलामती हो और अल्लाह की रहमत और उसकी बरकत हो. अब्दुल्ला भाई, सलाम के जवाब क्या है, उसके माना क्या है? राशिद भाई, सलाम के जवाब और उसके माना ये है, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि
वबरकातहू, उन पर भी सलामती हो और अल्लाह की रहमत और उसकी बरकत हो। आशिक भाई, सलाम करने में हमेशा पहल करना और हर एक आदमी से करना, चाहे उसे पहचानते हो या ना पहचानते हो। पैदल चलने वाले को सलाम करे, पैदल चलने वाला बैठे हुए को सलाम करे, छोटा बड़े को सलाम करे, घर में दाखिल होने वाला माँ बाप भाई और बहन को सलाम करे, और स्कूल में असातिज़ा से सलाम करे। अब्दुल्ला भाई, सलाम के आदाब क्या है? राशिद भाई, हो गया दूसरा कुछ। अब्दुल्ला भाई, सलाम की फजीलत क्या है? राशिद भाई, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अस्सलामु अलैकुम कहा उसके लिए 10 ने किया है, और जिसने अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह कहा उसके लिए 20 ने किया है, और जिसने अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कहा उसके लिए 30 ने किया है। अब्दुल्ला भाई, इस्लाम में किन किन कलिमात को सलाम की जगह पर कहने से रोका है? राशिद भाई, इस्लाम ने हमें सलाम की जगह पर खुश आमदीद, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, टाटा या हाय, हेलो, बाय बाय वगैरह जैसे कलिमात कहने से रोका है। माशाल्लाह, आपने तो मेरे सवालों का जवाब बहुत ही अच्छे अंदाज में दिया। आप किस मकतब में पढ़ते हो? मैं मकतब अमीरुल्ला पीली नदी वांजरा नागपुर में पढ़ता हूँ। अल्लाह आपके मकतब और आपके उस्ताद की हर शुरू फितन से हिफाजत फरमाए और खैर बरकत अता फरमाए। आमीन। और नमाज की तादाद के लिए मोहम्मद साद और मोहम्मद सऊद को आवाज दे रहा हूँ। मोहम्मद साद, मोहम्मद सऊद, दिन भर में कितनी नमाज ईमान वाले पर फर्ज है ये बच्चे बताएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व अलैकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई, रात दिन में कुल कितनी नमाजें फर्ज हैं? भाई, रात दिन में कुल 5 नमाजें फर्ज हैं। उनके नाम बताओ। नंबर 1 फजर, नंबर 2 जोहर, नंबर 3 असर, नंबर 4 मगरिब, नंबर 5 ईशा। फजर, इसमें कितनी रकाते हैं? फजर, इसमें 4 रकाते हैं, 2 रकात सुन्नत मौकिदा, 2 रकात फर्ज। जोहर, इसमें कितनी रकाते हैं? जोहर, इसमें 12 रकाते हैं, 4 रकात सुन्नत मौकिदा, 4 रकात फर्ज, 2 रकात सुन्नत मौकिदा, 2 रकात नफल। असर, इसमें कितनी रकाते हैं? असर, इसमें 8 रकाते हैं, 4 रकात सुन्नत गैर मौकिदा, 4 रकात फर्ज। मगरिब, इसमें कितनी रकाते हैं? मगरिब, इसमें 7 रकाते हैं, 3 रकात फर्ज, 2 रकात सुन्नत मौकिदा, 2 रकात नफल। ईशा, इसमें कितनी रकाते हैं? ईशा, इसमें 17 रकाते हैं, 4 रकात सुन्नत गैर मौकिदा, 4 रकात फर्ज, 2 रकात सुन्नत मौकिदा, 2 रकात नफल, 3 रकात वित्र, 2 रकात नफल। भाई, जुमा की नमाज कौन से दिन और कौन से वक्त होती है? भाई, जुमा की नमाज जुमे के दिन और जहर के वक्त होती है। इसमें कितनी रकाते हैं? इसमें 14 रकाते हैं, 4 रकात सुन्नत मौकिदा, 2 रकात फर्ज, 4 रकात सुन्नत मौकिदा, 2 रकात सुन्नत मौकिदा, 2 रकात नफल। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व अलैकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद इन्हीं नमाजों में
मोहम्मद सलमान और मोहम्मद अब्दुलरहमान को दावत देता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौज़िन के गुनाह वहाँ तक माफ़ कर दिए जाते हैं जहाँ तक उसकी आवाज़ पहुँचती है, जानदार वो बेजान सब उसके लिए क़यामत के दिन गवाही देंगे। मुअज्जिन की आवाज़ पर नमाज जमात से पढ़ने वालों के लिए 25 नमाजों का सवाब लिख दिया जाता है और इस नमाज से पिछली नमाजों के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। सवाल, तकबीर तहरीमा किसे कहते हैं? जवाब, नमाज शुरू करने के लिए जो तकबीर कही जाती है उसे तकबीर तहरीमा कहते हैं। तकबीर के अल्फाज ये हैं, अल्लाहु अकबर, तर्जमा अल्लाह सबसे बड़ा है। सवाल, कयाम किसे कहते हैं? जवाब, नमाज में हाथ मान कर खड़े होने को कयाम कहते हैं। सवाल, किरात किसे कहते हैं? जवाब, नमाज में कुरान पढ़ने को किरात कहते हैं। सवाल, रुकू किसे कहते हैं? जवाब, नमाज की हालत में झुकने को रुकू कहते हैं। सवाल, सना क्या है? जवाब, सुभानअल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा। सवाल, रुकू की तर्जी क्या है? जवाब, सुभान रब्बियल अज़ीम, तर्जमा, मैं अपने रब की पाकी बयान करता हूँ जो बहुत बड़ाई वाला है। सवाल, कौमा किसे कहते हैं? जवाब, रुकू के बाद सीधा खड़े होने को कौमा कहते हैं। सवाल, रुकू से उठते हुए क्या कहते हैं? जवाब, समी अल्लाहु लिमन हमिदा, तर्जमा, अल्लाह ताला ने सुन ली उस शख्स की जिनने उसकी तारीफ की, इसको तस्मिया कहते हैं। सवाल, रुकू से उठने के बाद क्या कहते हैं? जवाब, रब्बना लकल हम्द, तर्जमा, ए हमारे रब, तेरे लिए तमाम तारीफें हैं, इसको तहमीद कहते हैं। सवाल, सजदा किसे कहते हैं? जवाब, नमाज की हालत में जमीन पर पेशानी रखने को सजदा कहते हैं। सवाल, सजदे की तर्जी क्या है? जवाब, सुभान रब्बियल आला, तर्जमा, मैं अपने रब की पाकी बयान करता हूँ जो बहुत बुलंदी वाला है। सवाल, जलसा किसे कहते हैं? जवाब, दोनों सजदों के दरमियान बैठने को जलसा कहते हैं। सवाल, जलसे की तर्जी क्या है? जवाब, अल्लाहुम्मा गफिरली वरहमनी वआफिनी वाहदिनी वरज़ुक़नी, तर्जमा, ए अल्लाह, मेरी मग़फ़िरत फरमा और मुझ पर रहम कर और मुझे माफ़ फरमा और मुझे हिदायत दे और मुझे रिज़्क़ अता फरमा। सवाल, तशहुद क्या है? जवाब, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سوال، دارو شريف كيا هي؟ الجواب، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل
محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سؤال دعاء مسؤولة كي؟ جواب اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. سؤال سلام كسے کہتے ہیں؟ جواب السلام علیکم ورحمة الله. سوال نماز کے بعد کی دعا؟ جواب اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سوال دعاء قنوت كيا هي؟ جواب اللهم إني اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نغفرك ونخلو ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحقو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ادب سے آؤ ادب سے بیٹھو ادب کرو یہ ادب کی جان ہے کہ ایسی ویسی نہیں ہمیں اپنے بس میں مستقبل ہے. कर भी होगी कि आप तवज्जो के साथ इनका प्रोग्राम सुनेंगे. ये अभी बच्चों ने बहुत खूबसूरत अपना मज़ाहरा पेश किया जिसमें नमाज के कलेमात क्या क्या पढ़ लें वो आपको याद करके. छोटे से बच्चा कितने लोग हैं यहाँ मजलिस में जिनको दुआए कुनूत भी याद नहीं दुआए मासूरा भी ढंग से याद नहीं. तो इसलिए दरख्वास्त और गुजारिश ये है कि आप हजरात इन पर तवज्जो कीजिए और इनके जलसे को अच्छे से तवज्जो के साथ समाप्त फरमाएं. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے بھائی؟ خیریت سے ہے آپ؟ جی الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. لگتا ہے آپ دینی مکتب میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. جی الحمدللہ میں مسجد و مدرسہ امیر اللہ وانجرا پلی ندی میں مکتب میں پڑھتا ہوں. اچھا ماشاء اللہ یہ تو بہت بڑی بات ہے. پھر تو میں آپ سے کچھ قرآن معلومات حاصل کرنا چاہتا ہوں. جی آپ ضرور پوچھیں جو مجھے معلوم ہوں گا انشاءاللہ میں اس کا پورا جواب دینے کی کوشش کروں گا. اچھا آپ بتاؤ قرآن مجید کے معنی کیا ہے؟ قرآن مجید کے معنی ہے بار بار پڑھی جانے والی کتاب ہے. قرآن مجید کس نبی پر نازل ہوا؟ قرآن مجید ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا.
قرآن مجید کون سے مہینے اور کون سی رات میں نازل ہوا؟ قرآن مجید ماہ رمضان مبارک اور شب قدر کی رات میں نازل ہوا. نزول کے اعتبار سے سب سے پہلی اور آخری سورہ کون سی ہے؟ نزول کے اعتبار سے سب سے پہلی سورہ ہے سورہ اقرا, اور اس کے بعد پانچ آیت نازل ہوا. ترتیب کے اعتبار سے سب سے پہلی اور آخری سورہ کون سی ہے؟ ترتیب کے اعتبار سے سب سے پہلی سورہ ہے سورہ فاتحہ, اور سب سے آخری سورہ ہے سورہ ناس. مکمل قرآن مجید کتنے سال میں نازل ہوا؟ مکمل قرآن مجید 23 سال کی مدت میں نازل ہوا. قرآن مجید میں سب سے بڑی اور سب سے چھوٹی سورہ کون سی ہے؟ قرآن مجید میں سب سے بڑی سورہ ہے سورہ بقرہ, اور سب سے چھوٹی سورہ ہے سورہ کوثر. وہ کون سی سورہ ہے جس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم دو مرتبہ اور ایک بھی مرتبہ نہیں ہے؟ سورہ نمل میں دو مرتبہ, اور سورہ توبہ میں نہیں ہے. قرآن مجید میں الحمدللہ سورہ ہونے والی سورہ کتنی ہے؟ پانچ ہے. کون کون سی؟ نمبر ایک سورہ فاتحہ, نمبر دو سورہ انہم, نمبر تین سورہ کیف, نمبر چار سورہ سبا, نمبر پانچ سورہ فاطر. قرآن مجید میں لفظ کل سے شروع ہونے والی سورہ کتنی ہے؟ پانچ ہے. کون کون سی؟ نمبر ایک سورہ جن, نمبر دو سورہ کافرون, نمبر تین سورہ اخلاص, نمبر چار سورہ فلق, نمبر پانچ سورہ ناس. وہ کون سی سورہ ہے جس کا ہر حرف دال پر ختم ہوتا ہے؟ سورہ اخلاص ہے. ماشاء اللہ, آپ نے میرے سوال کا جواب بہت اچھے انداز میں دیا. انشاء اللہ میں بھی مکتب امیر اللہ میں داخلہ لوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم لوگ مدرسہ امیر اللہ میں جا رہے ہیں. آپ لوگ مدرسے میں کیا پڑھتی ہو؟ ہم لوگ مدرسے میں قرآن پڑھتے ہیں, اور چھوٹی چھوٹی دعائیں یاد کرتے ہیں, اور حدیثیں یاد کرتے ہیں, اور مسئلے مسائل سیکھتے ہیں, اور نماز کی معلومات حاصل کرتے ہیں, اور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ہم ان کی باتوں پر عمل کرتے ہیں. ماشاءاللہ, آپ لوگ مدرسے میں اتنا سب کچھ پڑھتی ہو. اچھا, آپ لوگ تھوڑا بہت مجھے بھی بتاؤ. آپ بتاؤ نماز کے باہر کتنے فرائض ہیں؟ نماز کے باہر 7 فرائض ہیں. نمبر ایک بدن کا پاک ہونا, نمبر دو کپڑے کا پاک ہونا, نمبر تین جگہ کا پاک ہونا, نمبر چار ستر کا چھپانا, نمبر پانچ نماز کا وقت معلوم ہونا, نمبر چھ قبلے کی طرف رخ کرنا, نمبر سات نیت کرنا. آپ سنا سناؤ. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. آپ کلمہ طیبہ سناؤ. اول کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آپ سو کر اٹھنے کی دعا سناؤ. ربنا الذی آیانا بعد ما ماتنا وجلنا. آپ بتاؤ غسل میں کتنے فرائض ہیں؟ غسل میں 3 فرائض ہیں. نمبر 1 کلی کرنا, نمبر 2 ناک کی نال مٹی تک پانی پہنچانا, نمبر 3 پورے بدن پر اس طرح پانی بہانا کہ ایک بال برابر بھی جگہ سوکھی نہ ہو. آپ بتاؤ دن بھر میں کتنے وقت کی نماز فرض ہے؟ دن بھر میں 5 وقت کی نماز فرض ہے. نمبر 1 فجر, نمبر 2 ظہر, نمبر 3 عصر, نمبر 4 مغرب, نمبر 5 عشاء.
हम लोग मदरसे में मगरिब से इशा तक पढ़ते हैं, बाकी टाइम तो स्कूल और ट्यूशन में ही पढ़ते हैं। अल्लाह अकबर, सिर्फ मगरिब से इशा तक के इतनी सारी चीज़ों की जानकारी, दुनियाई तालीम के साथ साथ दीनी तालीम सीखने का भी एक सुनहरा मौका है। मेरे अबू ने मदरसे से इसलिए मेरा नाम निकलवा दिया क्योंकि मुझे स्कूल और ट्यूशन जाने का वक्त नहीं मिलता और मुझे इतना सब कुछ कहाँ याद रहता। इंशाल्लाह अब मैं भी अपने अबू से कहकर अपना दाखिला कराऊंगी। अब मैं चलती हूँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। नमाज जनाजा पढ़ने का तरीक़ा। नमाज जनाजा पढ़ने का मसनून और मुस्तहब तरीक़ा ये है कि मैयत को आगे रख कर इमाम उसके सीने के सामने खड़ा हो जाए। मैयत ख्वाह मर्द हो या औरत और तमाम लोग मैयत की दुआए मगफरत के लिए नमाज जनाजा पढ़ने की नियत करे। नमाज जनाजा की नियत نويت أن أؤدي لله تعالى أربع تكبيرات الصلاة الجنازة والدعاء لهذا الميت والثناء لله تعالى واقتديت بهذا الإمام متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة। पहली तकबीर नियत करने के बाद तकबीर तहरीमा कहते हुए दोनों हाथ कानों तक उठाकर अल्लाह अकबर कहे और हाथ फिर तना पड़े। सुभानकल्लाहुम्मा हम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जदुका व जल्ला सनाउका। चौथी तकबीर कहने के बाद सलाम फेरे। अस्सलामु अलैकुम ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله। कौन समझा हमें मर्तबा माँ का, दर्जा माँ का हमें कुरान भी समझाता है। माँ के कदमों में है जन्नत यही बताता है। माँ दुआ मांगे तो तूफान भी थम जाता है। माँ दुआ मांगे तो तूफान भी थम जाता है। दर्द माँ का कहा कुदरत से सहा जाता है। माँ जो तड़पे तो मशीयत को तड़पते देखा। माँ जो तड़पे तो मशीयत को तड़पते देखा। चश्मे आप को संगरा में उबलते देखा। वो परेशान जो औलाद जो जहाँ खोती है, कब्र में जाके बिना चैन से कब सोती है। फिक्र औलाद कहाँ माँ से जुदा होती है। फिक्र औलाद कहाँ माँ से जुदा होती है। बंद आके हो मगर लब पे दुआ होती है। पूरी होती है दुआ कैसे ये जाकर देखो। पूरी होती है दुआ कैसे ये जाकर देखो।
कब्र पे माँ के कभी हाथ उठाकर देखो, माँ को तकलीफ न कोई भी उठाने देना, माँ को तकलीफ न कोई भी उठाने देना, तल्खी लहजे में नजरा से आने देना, माँ की खिदमत का न मौका कोई जाने देना, माँ अगर उठेगी समझो कि कयामत होगी, माँ अगर उठेगी तो समझो कयामत होगी, आले अतहार से समझो कि अदावत होगी। अब मैं वालिदे के मकाम और उसका माशरा इसके लिए सुबहाना परवीन को आवाज़ देता हूँ। तू कहाँ पहुँचेगा? नहीं आएगा ना? जरा बोलो, अरे लेके जाओ। हाँ बस बस वहीं खड़े कर। हेलो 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 ¡Gracias!
साथ वालिदैन के शुक्र को अदा करने की तालीम देते हुए अन अशकुली वली वालिदैक फरमाया। वालिदैन के मकाम से आगाह करने के लिए रब्बे रहमान ने अपने कुरान में बनी इसराइल से रिवायत का तज़किरा फरमाया। वइज़ अख़ज़ना मीसाका बनी इसराइल ला तअबुदूना इल्लल्लाह व बिलवालिदैन इहसाना। हाज़रीन मजलिस जब तो दूसरी जगह पर इरशाद फरमाया ला तअक़दाम उम्महात के माँ के कदमों तले जन्नत है। हमने क्या ही खूब कहा के जहाँ के अपने माँ को अज़मत कमाल दी जहाँ के अपने माँ को अज़मत कमाल दी उसकी दी हदीस पाक में माँ की ऐसी मिसाल दी के जन्नत उठा के माँ के कदमों में डाल दी। और हाशिम फिरोजाबादी ने क्या ही खूब कहा के इसकी एबुत छोटी लगती है माँ के कदमों तले जन्नत छोटी लगती है। मोहतरमा हजरात जब वालिदैन का मकाम व मर्तबा बहुत बुलंद है यही वजह इतना बुलंद है कि वालिदैन के कहीं कश हो फूल हो और खुशबू या
منور ہو تم آؤ محفل میں خطابت کا چراغ زوئے لیے آؤ محفل میں خطابت کا چراغ زوئے لیے باعث فقر چمن ہو شمع روشن کر ہو تم میری مراد مفتی اکرم صاحب پاس کے دامت برکات ہو معاشیہ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وقال تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام بڑی دیر سے آپ حضرات طلبہ کے اور طالبات کے پروگرام کو سماعت فرما رہے ہیں اس جلسے کے کچھ حصے کو ہم نے بھی سنا ماشاءاللہ طلبہ و طالبات نے اپنا پروگرام انتہائی عمدہ اور بہتر طریقے سے پیش کیا جس کو دیکھ کر یہ احساس ہوا کہ طلبہ نے اس کے لیے کافی کوششیں اور محنتیں کی ہیں وہ بھی قابل مبارکباد ہیں اور آخر میں ان سب کی جو بنیاد ہے وہ والدین ہیں وہ جنہوں نے اپنے بچوں کے یہاں کھڑے ہونے کے لیے بے شمار قربانیاں دی اور کوششیں کی اللہ تعالیٰ ان سارے حضرات کو بہترین بدلہ اور اجر عطا فرمائے جتنا بھی ہم نے پروگرام سنا چاہے وہ کلمات نماز ہوں چاہے وہ کلمات اسلام ہوں چاہے وہ مکالمے ہوں چاہے وہ نماز جنازہ پڑھنے کا طریقہ ہو یا پڑھانے کا طریقہ ہو یا دیگر اور اذکار ہوں ماشاءاللہ تمام طلباء نے بحسن خوبی اپنے پروگرام کو پیش کیا ہے میں یہاں کے تمام منتظمین کو تمام حضرات کو مبارک دیتا ہوں اور دار العلوم مومن پورہ ناگپور کی مجلس منتظمہ نے جو پورے شہر میں مکاتب کے جال کو پھیلایا ہے اور جو کوشش کی ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ عالمین اور حضرات کی وہ کوششیں اور وہ محنتیں کامیابی کے مراحل کو طے کر رہی ہیں ایسا محسوس ہو رہا ہے خوب یاد رکھیں مکاتب کی حیثیت بنیاد کی ہے جب کوئی آدمی کوئی مکان بنانے جاتا ہے تو سب سے پہلے وہ بنیاد کو بناتا ہے
और बुनियादों में भी वो मजबूत तरीन बुनियाद को बनाता है, ताकि जो मकान इस बुनियाद पर खड़ा होगा, जिस सुतून पर जितनी बुनियाद मजबूत होगी वो इमारत और वो मंजिल इंतहाई मजबूत हो। अभी आपने देखा होगा तुर्की के इलाके में जलजले आए, बड़ी बड़ी फलकदोष इमारतें सेकंडों के अंदर मिनटों के अंदर जाया हो गई, खत्म हो गई। लेकिन इन सारी इमारतों में से एक इंजीनियर ऐसा भी था जिसकी बनाई हुई इमारतें के अंदर जर्रा बराबर भी फर्क नहीं आया। मैं नाम लिया उसका, तुर्की हुकूमत ने बाकायदा उस इंजीनियर को इनाम भी दिया और उसकी पजीराई भी की, उसकी तारीफ भी की। क्यों? उसने जो फाउंडेशन डाला था, जो बुनियाद डाली और मुफीद था, इसके मुकाबले में जो दीगर इंजीनियर थे उन्होंने जो इमारतें बनाई वो इंतहाई कहना चाहिए मजबूत नहीं थी। इस वजह से वो जलजले के असर को बर्दाश्त नहीं कर सकी और वो गिर गई। उन इंजीनियरों को, उन इंजीनियरों को तुर्की हुकूमत ने गिरफ्तार किया, उनको सजा देने का ऐलान किया। तो मैंने आपको एक तमसील के तौर पर बताया, जब बुनियाद मजबूत होती है, फाउंडेशन मजबूत होता है, वो घर और उस पर जो इमारतें कायम होती हैं इंतहाई मजबूत होती हैं। ये मकतब हमारे दीन की बुनियादें हैं, इस मकतब के अंदर हम दीन की बुनियादी बातों को सीखते हैं और मकतब के जमाने ही के अंदर जो तालीम हम हासिल कर लेते हैं वो तालीम हमारे जहनों में महफूज हो जाती है। जरा एक बात गौर कीजिए, फराइज़ गुसल अभी एक बच्चे ने पेश किया, गुसल के फराइज़ के बगैर हमारा गुसल नहीं होता। जब तक के फराइज़ गुसल अदा न किया जाए ताकि हासिल नहीं होती। अब ये कहाँ हासिल करेंगे हम? मकतब के जमाने में हासिल करेंगे, मकतब के सूरत के अंदर हासिल करेंगे। तो फराइज़ गुसल हासिल हो गए तो हमें बाकी हासिल हो गई, फराइज़ गुसल हासिल नहीं फिर हमें बाकी भी हासिल नहीं। ये बुनियाद जो तहारत की बुनियाद है, अब इसके बगैर अगर हम नमाज पढ़ें पाकी के बगैर हमारी नमाज तहारत के एतबार से पाक नहीं है तो हमारा वजू भी नहीं होने का। तो गोया के सारी इबादतें मुनहसिर हो गई तहारत पर, और तहारत के लिए गुसल सही होना जरूरी है, और गुसल कहाँ हासिल होगा, कहाँ याद होगा? मकतब के जमाने में हासिल होगा। खाना खाने की सुन्नत है, पानी पीने की सुन्नत है, बैतुल खला जाना है तो उसका तरीका, अगर होना है तो उसका तरीका कार क्या है, किसी के यहाँ दावत खाने जाए तो दावत खाते वक्त क्या दुआ पढ़ना है, मस्जिद में दाखिल होते वक्त आना है तो क्या दुआ पढ़ना है, मस्जिद से बाहर जाएंगे तो क्या दुआ पढ़ना है, वजू कर रहे हैं तो वजू करने में क्या दुआ पढ़ना है, वजू के दरमियान में क्या दुआ पढ़ना है, दुआएं हैं। ये जो दुआएं नबी अलैहिस्सलाम ने लाया है ये मकतब के जमाने के अंदर हासिल होने वाला है। खूब याद रखें इस बात को भी, अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं मा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदुन, कि मैं मानो जिनों को पैदा किया अपनी इबादत और बंदगी के लिए। अब ये बताइए कि कौन सी इबादत हमारा रब पसंद करता है और किस इबादत से हमारा रब राजी हो जाता है, इसको सीखे बगैर कैसे मालूम होगा कि किस इबादत को अल्लाह पसंद फरमाते हैं, किस इबादत से अल्लाह नाराज होते हैं, कौन सा तरीका अल्लाह का महबूब है और कौन सा तरीका अल्लाह का नापसंदीदा है, इसको जानने के लिए इल्म की जरूरत पड़ेगी। तो ये हुआ इल्म का मकाम, इल्म की हैसियत। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने के अंदर अहद खिलाफत जब ज़माना कायम हुआ अहद फारूकी का, उस ज़माने में इस मकतब की अहमियत के पेश नज़र हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मकातिब का जाल फैलाया, मुख्तलिफ मकामात पर मुअल्लिमीन को मुकर्रर किया गया। ये सारी बातें बच्चे ने याद कर ली। मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये सारी बातें बच्चे ने याद कर ली। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम व मर्तबा जान ली। दुनिया की सारी कुव्वत सारी ताकत ये चाहें कि कर लें
वो कोशिश में नाकाम हो जाएंगे, इसलिए कि इसके जहन बचपन के ज़माने के अंदर साफ व शफाफ तख्ती पर ये बात लिख दी गई कि इस्लाम तुम्हारा मजहब है और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे रसूल हैं और अल्लाह तुम्हारा माबूद है। दुनिया के सारे माबूद बातिल माबूद कहलाते हैं। जब ये चीज़ जहनों में आ जाती है तो फिर दुनिया की कोई ताकत इस ईमानी हरारत को ख़त्म नहीं कर सकती। और ये चीज़ कहाँ हासिल होगी? मकतब के अंदर हासिल होगी, मकतब में हासिल होगी। और ये फिक्र और सोच मकतब में हासिल होगी, इसलिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस सिलसिले में फिक्र की। मकातिब की अहमियत को समझने के लिए मैं आपको एक तमसीली एक वाक़ा सुनाता हूँ, बहुत छोटा सा वाक़ा है, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाता हूँ। एक आलिम साहब घर में बैठे हुए थे, उनकी अहलिया भी थी, एक बेटी और एक बेटा भी था। अचानक उनकी अहलिया को किसी गरज से ऊपर छत पर जाना हुआ, तो जब वो जाने लगी तो पास में बैठे हुए बेटे ने कहा, अम्मी आप ऊपर जा रहे हो तो बिस्मिल्लाह पढ़कर जाना, अंधेरा है। तो उन आलिम साहब ने कहा, बेटा क्यों? कहा, वो मकतब के अंदर हमने पढ़ा कि जब अंधेरे में जाओ तो बिस्मिल्लाह पढ़कर जाओ। कहेंगे अच्छा। उधर से बेटी ने उन आलिम साहब से कहा कि देखिए आपका बेटा मकतब में जाकर दीन को सीख रहा है। उन आलिम साहब ने पूछा, बेटा ये सारी बातें आप कहाँ सीखते हो? कहा, हम मकतब में जाते हैं, हमारी मुअल्लिमा और हमारे उस्ताद जी हमको सिखाते हैं। बहुत छोटा सा वाक़या, लेकिन समझाने वालों के लिए बहुत अहम पैगाम है ये कि वो छोटी सी बच्ची इस बात को कि जब आप अंधेरे में जाओ तो बिस्मिल्लाह पढ़कर जाओ, इसको क्या कह रही है? दीन। मालूम ये हुआ कि मकतब में जो छोटे छोटे बच्चे जो भी चीज़ें सीखते हैं, चाहे अदिया मासूरा हो, चाहे तरीक़े नबी हो, चाहे दुआएं हो, ये सब का सब दीन का हिस्सा है, ये मिजाज में बैठ गया तो लिहाजा वो बच्चा कामयाब हो गया। उस बच्चे की कामयाबी के लिए बुनियाद बन गया, क्या बन गया? मकतब बन गया। इसलिए इस मकतब की अहमियत को हम समझें, इस मकतब की अहमियत को समझें और कोशिश ये हो कि हमारा बच्चा मकतब में जाए और दीन की बुनियादी बातों को सीख ले, यही हमारे लिए कामयाबी की जमानत बन जाए। लेकिन इसके साथ साथ ये बात भी याद रखें कि मकतब में बच्चा एक घंटा आता है और एक घंटे के अंदर वो बुनियादी चीज़ों को सीख लेता है, मगर 24 घंटे में से एक घंटा मकतब में गया, 23 घंटा वो बच्चा हमारे पास रहेगा या 6 घंटे स्कूल चला जाएगा। इस 6 घंटे को भी आप खारिज कर दें, बकिया अवकात में ये बच्चा हमारे साथ है। मुअल्लिम ने तो उसे खाने के आदाब सिखा दिए, खाना खाने की दुआएं बतला दी, अब हमारी जिम्मेदारी है और हमारी ये कोशिश होना चाहिए कि जो बच्चा मकतब में तालीम हासिल कर कर आ रहा है उसका प्रैक्टिकल हमारे यहाँ होना चाहिए। मसलन उसके हाफिज़ साहब ने, उसके उस्ताद ने, उसकी मुअल्लिमा ने उसे बता दिया, बेटा खाना खाने की दुआ क्या है? बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह। बच्चा आपके पास बैठा और बगैर बिस्मिल्लाह के वो खाना खा रहा है, वालिदैन की जिम्मेदारी है कि बच्चे को टोकें, बेटा आप मकतब जाते हो, आपके उस्ताद ने आपको दुआ याद नहीं कराई? तो बच्चा कहेगा, जी याद है मेरे को, कौन सी दुआ है? बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह। आप एक से दो बार टोकें, तीन बार कहें, चार बार कहें, अब आइंदा आपको कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो बच्चा खुद ब खुद इतनी ज़ोर से पढ़ेगा कि आपको भी याद दिलाएगा, बस औकात अब्बू जी आपने खाते हुए बिस्मिल्लाह नहीं पढ़े। बच्चे ये आप बच्चा आपकी तरबियत करेगा, और याद रखें बच्चे भी तरबियत करते हैं। हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह रास्ते से गुजर रहे हैं, कीचड़ का हिस्सा है, तो उधर से बच्चा आया, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से उस बच्चे ने कहा, इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने उस बच्चे से कहा, बेटा ज़रा संभल के चलना, गिर जाओगे। तो उस बच्चे ने बड़ी अजीब बात कही, कहने लगे, हजरत मैं गिर जाऊँगा
मेरा कपड़ा ख़राब हो जाएगा। बचकर तो आपको चलना है, उम्मत आप पर मौकूफ़ है, आप पर एतमाद और भरोसा किए हुए। अगर आपके पैर डगमगा गए तो उम्मत खसारे में चली जाएगी। बड़ी अजीब बात उस बच्चे ने कही। ऐसे ही हमारे बच्चे हमारी इस्लाह और तरबियत भी करते हैं। अब आप ज़रा गौर कीजिए, एक बच्चे के घर का खुद वाकया है कि हमारे यहाँ मकतब के अंदर एक निज़ाम बनाया गया। ये निज़ाम बनाया गया कि बच्चे जो हैं नमाज का अहतमाम करके, और वो एक पूरा एक कार्ड बनाया गया, एक फॉर्म बनाया गया जिसमें बच्चे साइन करके लेकर आता है कि नमाज़ें क्या पढ़ी हैं। एक घर में एक खातून नमाज नहीं पढ़ रही, लेकिन बच्चा पाबंदी से लेकर आ रहा है साइन करते हुए। बच्चे ने बोला, अम्मी जी रोज़ाना मैं नमाज पढ़ता हूँ, आप साइन कर देते हो, तो क्या नमाज सिर्फ मेरे लिए है? हाफिज़ जी को बताने के लिए आपके लिए नमाज नहीं है क्या? ये तो मैं हाफिज़ जी को दिखा देता हूँ नमाज पढ़े, आप किसको दिखाते हो नमाज पढ़ के? उसकी माँ के अंदर फौरन एहसास आ गया कि मैं इस बच्चे के ऊपर साइन कर दे रही हूँ, टिक मार कर दे रही हूँ कि नमाज पढ़ लिया, लेकिन बच्चा मुझे एहसास दिला रहा है अम्मी आप नमाज पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो। वो माशाल्लाह वो खातून नमाजी बन गई। ये मकतब की बरकत है। तो ये फिक्र और सोच कि जो तालीम मकतब में वो हासिल कर रहा है उसका प्रैक्टिकल हमारे घर के अंदर होना चाहिए। बच्चा घर से आया, बच्चा घर में आया बगैर सलाम के आया। आमतौर पर बच्चों की आदत होती है कि बगैर सलाम के आते हैं, वालिदैन उसे रोकें, बेटा आप बगैर सलाम के आ गए, जी जरा बाहर जाए हम, फिर से सलाम करके आ, जोर से सलाम करके आओ, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक बार टोके, दो बार टोके, तीन बार टोके, बच्चे में ये आदत बन जाएगी। और जब बचपन की जो आदत बन जाती है वो बचपन में भी आगे ख़त्म नहीं होती, ये मिजाज बन गया। आमतौर पर लोग शिकायतें करते हैं कि हमारा बच्चा हमारी बात नहीं मानता। एक आलिम साहब ने लिखा कि बहुत आसान नुस्खा है अपने बच्चों को अपने ताबे बनाने का, उनकी ज़िद ख़त्म करने का। बड़े बड़े मौलवियों के पास जाकर, आमिरों के पास जाकर, हज़रत ताबीज़ दे दो, बच्चा बहुत बड़ा ज़िद्दी है, मानता ही नहीं। एक आसान नुस्खा है। क्या नुस्खा है? कि जब बच्चा दाखिल हो आपके घर में तो आप उसका मुस्कुराते हुए इस्तकबाल करें, अपने हाथों को उसके लिए खोल दें और इस तरह से फ़र्त मोहब्बत का इजहार करें कि वाकई में आप उसके मुंतजर हैं। और बच्चे का दाखिला सलाम के साथ हो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और उसी अंदाज में आप जवाब दें मुस्कुराते हुए, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और बच्चा आ जाए और आपके सीने से लग जाए, और लगने के बाद फिर प्यार से उससे पूछें, बेटा आज आपने मकतब में क्या पढ़ा, ज़रा हमें भी पढ़कर सुनाएं। इस तरतीब से मोहब्बत के इजहार के साथ जब कभी बच्चे की आमद हो और इजहार मोहब्बत हो, वो बच्चा बाप का और वालदा का दीवाना बन जाएगा, और आप जो बात कहेंगे इंशाल्लाह ज़रूर मानेगा। इस पर अमल करके तो देखिए, एक महीने के अंदर सारे के सारे बच्चे जो ज़िद्दी किस्म के हैं वो सब के सब बच्चे वालिदैन के फरमाबरदार बन जाएंगे। ये जो आपने दुआ दी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, इस दुआ ने उस बच्चे के अंदर सलामती के सारे असरात पैदा कर दिए, मानने के जज्बात पैदा कर दिए। तो ये कोशिशें, ये फिक्रें आप हजरात अपने घरों के अंदर इसको को करें, इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। ये चंद गुजारिशात आपकी ये जो मकतब है इससे मुतालिक थी। अब जो दूसरी गुजारिश है, वो दूसरी गुजारिश मेरी आप हज़रात से ये है कि रमज़ानुल मुबारक का मुबारक महीना आने वाला है, जो बड़ा अज़ीमुश्शान महीना है, बड़ी बाबरकत रातें इस मुबारक महीने के अंदर है। और सूरत हाल ये दौरान ताब मस्तूरात में के जब किसी चीज़ की अज़मत होती है, इंसान उसकी कदर करता है और उसकी गलतियों को फरामोश करता है और नज़रअंदाज करता है, और जब अजमत दिल में नहीं होती है तो बंदा चाहे कितना ही काबिल क्यों ना हो उसे इग्नोर करता है, नज़रअंदाज करता है। यह शादियों का मौसम अभी चल रहा है, शादियों का एहतमाम और उसकी कदर, उसकी अहमियत हमारे जहनों में बहुत है। सूरत हाल यह है कि लोग एक एक साल पहले से उसकी तैयारी में मसरूफ़ हो जाते हैं,
फुर्सत ही नहीं है। अरे भाई आपसे मुलाकात नहीं हो रही, कहाँ रह रहे हैं आप? क्या बताऊँ, बच्ची की शादी है, ये काम है, लोन बुक करना है, फुलाने के लिए कपड़े लाने हैं, और ये करना है जहेज के लिए, ये सारे सामान करने हैं, इधर दावतों का नज्म करना है, फुर्सत नहीं है, फुलाने रिश्तेदार के यहाँ रुका लेकर जाना है, कार्ड लेके जाने हैं। जब तक के शादी से फरागत नहीं हो जाती उस वक्त तक फुर्सत का कोई नाम ही नहीं है। क्यों भाई? निकाह तो इजाब और कबूल का नाम है, लेकिन चूंकि उसकी कदर है तो एक महीना क्या, छः छः महीना पहले से उसकी तैयारी में मसरूफियत है। ऐसे ही रमदानुल मुबारक का मुबारक महीना अल्लाह ताला ने हमें दिया है, इसको हम कदर जानें, इसकी कदर करें, इसका अहतमाम करें कि इस मुबारक महीनों में लैलतुल कद्र की रात, कदर वाली रात, बरकत वाली रात, जो हज़ार महीनों से अफजल है, ये मुबारक रात अल्लाह ने हमें अता फरमाई है। कहते हैं रावी कि ये रमज़ानुल मुबारक का मुबारक महीना हमें क्यों अता फरमाया अल्लाह ताला ने? नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह के हबीब, दीगर उम्म में साबिका कौम हलाक हो गई, चंद लोग बच गए, जो कश्तिये नूह में थे वो लोग बच गए, और कश्तिये नूह के ठहर जाने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 150 बरस मजीद जिंदा रहे, इतनी उम्र पाई हैं, तो उनकी इबादतें बहुत हो गई। हम उम्मत मोहम्मदिया का फिगर उम्मत उम्र के सिलसिले में 60 से 70 साल, बस 60 से 70 साल तक आदमी जीता है, बस ख़त्म हो जाता है। तो हमारी इबादतें तो कम, उनकी इबादतें ज़्यादा, तो जन्नत में तो पहले वो चले जाएंगे, दर्जा हासिल कर लेंगे, हमको तो कोई दर्जा हासिल नहीं होगा। ये सवाल था अल्लाह ताला ने, इस सवाल के जवाब में रमज़ानुल मुबारक का मुबारक महीना अता फरमा दिया। ए मेरे बंदो, ए मेरे बंदो, तुम इबादत करना चाहते हो और इबादतों के अंदर ज़ौक और शौक पैदा करके तरक्की करना चाहते हो, तो इस एक रात के अंदर जो लैलतुल कद्र है, ये बड़ी मुबारक रात है, इसमें अगर इबादत कर लोगे तो हज़ार महीनों से ज़्यादा इबादत करने के बरकरार पर तुम्हें सवाब मिल जाएगा, तो दीगर उम्मतों से बढ़ जाओगे। तो ये रमज़ानुल मुबारक का मुबारक महीना हमारे सामने आने वाला है, अभी से हम इसकी तैयारी में मसरूफ़ हो जाएं। मसरूफियत से मुराद ये कि हमारे तिलावतों के औकात के अंदर तब्दीली आ जाए। हम 15 मिनट करते थे, हम 20 मिनट कर दें। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने के अंदर तैयारी कर लिया करते थे रमज़ान की, और कमर बस्ता हो जाते थे, और अहतमाम सौम रोज़े का अहतमाम शुरू हो जाता था, और बकसरत रोज़ा रखते थे, और इतना रोज़ा रखते थे तो हमें ये ख्याल होता था कि आप रोज़ा रखना बंद नहीं करेंगे। इतना अहतमाम करते थे शाबान के महीने में, किस लिए? रमज़ानुल मुबारक की। इसलिए नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया शाबान मेरा महीना है, रमज़ान अल्लाह का महीना है। तो इसलिए बुज़ुर्गों, दोस्तों और हमारी माएँ बहनें जो मेरी बात सुन रही हैं, रमज़ानुल मुबारक के औकात को किचन तक ना लेके चले जाएं। एक दरख्वास्त आखिर से मैं अपनी बात को ख़त्म करूँगा आप हजरात से भी और हमारी मस्तूरात से भी, कि रमज़ानुल मुबारक के महीनों को किचन वाला महीना ना बनाएं। आम तौर पर सूरत हाल ये है कि 12 बजे 1 बजे या किसी घर में 2 बजे से जो मस्तूरात किचन में जाएगी, तो जब तक के इफ्तार से फरागत और इफ्तार से फरागत के बाद फिर ईशा के बाद का जो ईशाइया है खाना, बस वो उसी में मसरूफ़ है। वो सारी डिशें जो गैर रमज़ान में हम नज़र नहीं देखते हैं, नज़र नहीं आती है, वो सारी की सारी डिशें हम रमज़ान में देखते हैं। गोया कि हमारी मस्तूरात ने ये अपनी खिदमत अपने ज़िम्मे ले ली है कि हम शोहरों को या अपने भाइयों को या अपने घर वालों को उमदा से उमदा डिश बनाकर खिलाएंगे और सारा सवाब हम हासिल करेंगे। आप हज़रात से गुजारिश और दरख्वास्त ये है कि हम अपने घर का माहौल लाइटली बनाएँ, यानी आसानी वाला बनाएँ, हल्का फुल्का इफ्तारी वाला निज़ाम बनाए, कि गैर रमज़ान में मना लेना, रमज़ान अल्लाह ने दिया है, इबादतों का मौसम है, खूब इबादत करो। फ़ज़ाइल आमाल में हज़रत शेख फरमाते हैं कि मेरे घर की मस्तूरात का ये हाल है कि काम कारोबार के साथ साथ ये 10 से 12 पारे 15 पारे पढ़ लेती थी। ये माहौल था, ये फिक्र और सोच थी। एक गुजारिश तो हमारी मस्तूरात से ये है
कि वो अपने आप को सिर्फ किचन तक महदूद न करें बल्कि उनके अंदर ज़ौक़ व शौक़ इबादतों का बढ़े और कोशिश यह करें कि नमाज़ों से फरागत अव्वल वक्त के अंदर हो जाए। मस्जिदों से आपकी नमाज मुंसलिक नहीं है बल्कि जैसे ही अजान का वक्त होता है उससे पहले ही जैसे ही नमाज का वक्त शुरू हुआ स्टार्ट हुआ वैसे ही अगर नमाज से फारिग हो तो नमाज से फारिग हो सकती। दूसरी गुजारिश आप हजरात से है, वो गुजारिश क्या है? आम तौर पर हमने अपने घरों में देखा है और हर घर की ये कहानी है और सूरत हाल यही है कि मस्तूरात रात में तकरीबन 3 बजे या किसी के यहाँ ज़्यादा भरा परिवार है तो और वक्त जल्दी से तो 3 बजे वो उठ जाती हैं और सहरी का नज़म और उसके इंतज़ाम में मसरूफ़ हो जाती हैं। हम कब उठते हैं? हम उठते हैं उस वक्त जब घड़ी के अंदर 15 मिनट बचता है, जाके ब्रश करते हैं, 5 मिनट उधर लगाए बाथरूम से फारिग हुए और 5 मिनट में सहरी करके सीधा मस्जिद भाग गए। वो उठी है कब से? 3 बजे से। और सहरी के बाद उन्हें भी बर्तन को साफ करना है, नमाज़ें पढ़ना है और दीगर और उमूर अंजाम देने हैं, दीगर और कोशिशें करनी है, अभी उन्हें और टाइम लगेगा। हम आए फजर के बाद भी सो गए। इधर रात का हाल हमारा क्या है? रात का हमारा हाल यह है तरावी से फरागत के बाद दोस्त और अहबाब से गुफ्तगू होती है और उसके बाद तकरीबन 11-11:30 बजे हम घर जाते हैं और जाते साथ हमारा ये हाल है कि दस्तरखान लगे, बीवी बैठी हो सामने और जो घर के अंदर खाना निकाल कर देने वाली जो हमारी मस्तूरात होती है वो भी मौजूद हो। अब ये बताइए रात के 11:30-12 बजे हम जब घर में जाकर खाना खा रहे हैं और हमारी मस्तूरात वो रात में 12 बजे सो रही हैं और इन्हें 3 बजे उठना है, कितना कलील वक्त उन्हें सोने के लिए मिला। फिर इधर आराम करने के लिए भी वक्त नहीं है, इसलिए कि बच्चों को सुबह 8 बजे से स्कूल की तैयारी कराना है, सुबह 7 बजे उठ के नाश्ते के लिए तैयारी करना है, 9 बजे हो जाएंगे इधर कपड़ा लत्ता धोना है और जिगर उमूर अंजाम देने, साफ सफाई का ध्यान देना है, तो दिन में सोने के लिए वक्त ही नहीं, तो इबादतें कहाँ से करेंगे? गोया कि हमने ये माहौल बना दिया है कि मस्तूरात बस खादिमा बन के रह जाती हैं, इबादत का शौक़ और ज़ौक़ जो रहता है वो ख़त्म हो जाता है। तो एक गुजारिश और एक दरख्वास्त आपसे ये है, मुसालहत कर लें आप। किस माना में मुसालहत कर लें? बस ये आखिरी बात, मुसालहत क्या कर लें कि देखिए आप जैसे ही इबादतों से फारिग हो जाएं आप सो जाएं, हमारे खाने का इंतज़ार ना करें, आप आराम कर लें, इसलिए कि आपको जल्दी से सहरी में उठना है। हम घर में आएंगे अपने हाथ से खाना निकाल कर खा लेंगे। 1 महीना अगर हम अपने हाथ से खाना निकाल कर खा लिए तो क्या परेशानी है? कोई परेशानी नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि बीवी खाना निकाल कर दे, बेचारी उसको आराम करने के लिए भी तो वक्त होना चाहिए। मुसालहत कर लें आप, सूला कर लें, आप सो जाया करें, हम आके खाना निकाल लें और खा लेंगे। या ये कि आप फौरन जैसे ही फारिग हो दीगर असकार से फौरन घर ले जाएं, घर जाकर खाने से फरागत हो जाए और फिर दोस्तों की महफिल आप आबाद करें, आप सारी रात जागे, कोई टेंशन नहीं है, जो खिदमत का काम अंजाम देने वाली वो कम से कम आराम तो कर लेगी। जब तक के आराम नहीं होगा काम कैसे अंजाम दिया जाएगा और इबादतों में ज़ौक व शौक कैसे पैदा होगा? हमको ही अगर नींद पूरी ना हो हमारी तो हम सही ढंग से नमाज नहीं पढ़ पाते। तरावी के अंदर कितने लोग हैं वो सोते रहते हैं, क्या करें यार, दिन भर की थकान थी तरावी के अंदर सोते सोते पूरी हो जाती है। ये तो एक गुजारिश आप हजरात से हुई। और आखिरी गुजारिश जो बहुत अहम है वो गुजारिश ये है कि रमज़ानुल मुबारक में तरावी का अहतमाम होता है, माशाल्लाह सब मस्जिदों में तरावी होती है, यहाँ भी तरावी अदा की जाएगी। तो मेरी दरख्वास्त आप हजरात से ये है, हमारे यहाँ शहर नागपुर में हम ये माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जहाँ भी मकातिब की जलसे हो रहे हैं वहाँ भी बोल रहे हैं और आप हजरात से गुजारिश भी कर रहे हैं, वो ये है कि देखिए तरावी का नमाज तरावी में कुरान शरीफ का सुनना और पढ़ना ये सुन्नत मुअक्कदा अल किफाया है ना, लेकिन कुरान करीम को कुरान करीम के अंदाज में उसके हक के साथ पढ़ना ये फ़र्ज़ है। कुरान करीम को कुरान करीम के अंदाज में ये पढ़ना ये फ़र्ज़ है, जिस तरह से कुरान करीम के पढ़ने का हक है वरतिल कुरान तरतील, इसी तरतीब के साथ के हुरूफ और अल्फाज की अदायगी
और उसकी सेहत के साथ कारी या नमाज पढ़ाने वाला कुरान को पढ़े, ये कुरान का पढ़ने का हक है। आप हजरात ये बताइए, अगर कोई आपसे बात करते हुए बहुत जल्दी बोले, जैसे मैं आपको बोलूँ ऐसा बोल दूँ, तो आप कहेंगे मुफ्ती साहब कैसी बात कर रहे हैं आप, मेरी बात आपको समझ में नहीं आए, तो कहेंगे आप ऐसी बात सुन के क्या फ़ायदा। अब अगर तरावी में इमाम साहब पढ़ने वाले या तरावी पढ़ाने वाले सुपर फास्ट तरीके से पढ़ता चला जा रहा है, तो बताइए अल्लाह के कलाम की बेअदबी हो रही कि नहीं हो रही। इस तरीके से पढ़े कि सामने जितने भी मुक्तदी हैं उनको एक एक लफ्ज समझ में आए। अच्छा, ये खराबी पैदा क्यों होती है? जहाँ तक के ज़्यादातर कसूरवार ये हमारे मुक्तदी हजरात होते हैं। मैं ऐसा नहीं कर रहा मुकम्मल तौर पर कसूरवार, होता क्या है हमारी नमाजें आज सिर्फ घड़ी के तहत है। चार रकात हुई तो सबसे पहली निगाह घड़ी की पर जाती है, अरे आज इमाम साहब कल 10 पे ख़त्म किए थे, आज 11 हो गए, एक मिनट पीछे चल रहे, क्यों लेट चल रहे यार, बहुत सारे काम करने थे। जैसे फारिग होकर गए वही बाहर निकलते ही शायद कचाइन शुरू हो गई, क्या यार इतनी स्लो स्लो पढ़ते हैं, रुकू भी एकदम धीरे धीरे करते हैं, वो वाली मस्जिद के अंदर 45 मिनट में ख़त्म हो जाती है, यहाँ 1 घंटा लगता है। अब बेचारे इमाम साहब मजबूर हो जाते हैं, सदर साहब का प्रेशर है, मुक्तदी भाग रहे हैं सब, हाँ जा रहे हैं लोग, तो उसकी वजह से बेचारा इमाम भी सुपर फास्ट बन जाता है और तेज़ी के साथ पढ़ने लग जाता है। आप हजरात अपनी मस्जिद के इमाम और दीगर इलाकों के जो इमाम हैं, जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, अपने हाफिज़ साहब को इमाम साहब से कहें, हाफिज़ साहब आप आहिस्ता आहिस्ता आराम आराम से पढ़िए, गलती आए चलेगा। अच्छा, एक बड़ा टेंशन ये भी होता है जल्दबाजी में पढ़ने के लिए कि गलती आएंगी पीछे से कोई लुकमा देंगे, अच्छा लुकमा मिल जाता है तो लोग नाराज़ होते हैं, हाफिज़ साहब आज याद नहीं किए कि आज लुकमा मिल गया तुम्हारे को। हालांकि लुकमा मिलना कोई ख़राबी की बात नहीं है, कोई ख़राबी की बात नहीं है, नमाज में गलतियाँ आती रहती हैं और अल्लाह का कलाम अल्लाह ही पढ़ाते हैं, बंदे की बात नहीं कि बंदा पढ़ ले। और ये दोनों बातों की तरफ कहें, हजरत गलती आई चलेगा, लेकिन आप साफ साफ पढ़िए कुरान को, कुरान के लबो लहजे में पढ़िए, कुरान के अंदाज में पढ़िए, और कुरान का जिस अंदाज में पढ़ना ज़रूरी है उस अंदाज में पढ़िए, ये हमारी आपसे गुजारिश है। तो इंशाअल्लाह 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 ये जो कुरान का हक है और कुरान की जो चाशनी है हम उसे महसूस करेंगे। बतौर तहदीस नौमत के तौर पर तो कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने अपनी मदीना मस्जिद में ये माहौल बनाने की कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह माहौल बना। मैं अपनी नमाज तरावी में 10 मिनट लेट हो जाऊँ, लेकिन मुझसे कोई आकर नहीं कहता कि इमाम साहब आपने 10 मिनट लेट, किसी भी तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह ये माहौल बनाने की कोशिश की है। 15 मिनट 10 मिनट आराम से पढ़े सारे मुक्तदी से, एक एक से कुछ, भाई आपको समझ में आता है कि नहीं आता है, क्या समझ में आता है, एक एक लफ्ज समझ में आए, इस अंदाज में कोशिश की हमने अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मदीना मस्जिद में हमने कोशिश की तो कामयाबी हासिल हुई। इस अमीरुल्लाह मस्जिद के अंदर भी आप हजरात से गुजारिश है, दरख्वास्त है, चाहे वक्त कुछ भी हो जाए, लेकिन आप हाफिज साहब से कहें आप आराम आराम से पढ़िएगा, भागिएगा बिल्कुल नहीं, अल्लाह के कलाम को अल्लाह के कलाम के अंदाज में, और दीगर मसाजिद के जो जिम्मेदार यहाँ मौजूद हैं या उनके मुतालिकीन हैं उनसे भी कहें, हमारे दारुल मोमिनपुरा नागपुर की कोशिश इस मकतब के ज़रिए से ये भी है कि कुरान को तजवीद के साथ पढ़ने का ज़ौक़ व शौक़ पैदा हो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दारुल उलूम के जो ज़ेर निगरानी जितने भी मकातिब चल रहे हैं शहर के अंदर, तकरीबन 70 से ज़ायद क्लासें कायम हैं, और वहाँ पर हमारे जो हाफिज़ साहब निगरानी करते हैं और मुअल्लिमीन को जो हिदायतें दी जाती हैं, हमारे सदर मुदर्रिस साहब जाकर और मजलिस मुंतज़िमा बार बार जाकर जो जायज़ा लेते हैं, वो कोशिश ये है कि कुरान को कुरान के अंदाज में तजवीद के साथ में पढ़ने का ज़ौक़ व शौक़ पैदा हो जाए, उसका लबो लहजा हमारे अंदर आ जाए, ये कोशिश हम शहर भर में कर रहे हैं और हम इंशाअल्लाह कामयाब भी होंगे और काफ़ी हद तक हम कामयाब हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मकतब के बच्चे अब तजवीद के साथ पढ़ रहे हैं और कुरान को उसके अंदाज में पढ़ रहे हैं, तो वो कोशिश तरावी के अंदर भी हो। ये गुजारिशात ये दरख्वास्त मैंने आप हजरात से की है, उम्मीद है अल्लाह ताला इन कही बातों पर हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाएं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो मकतब के प्रोग्राम को देखा, एक बार फिर तमाम मुंतज़िमीन को मुबारकबाद देता हूँ, मुअल्लिमीन को भी मुबारकबाद देता हूँ, वालिदैन को और तलबा व तालिबात को कि उन्होंने पूरी कोशिशें की, अल्लाह ताला उन्हें मज़ीद तरक्कियात अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
दूं कि इस मस्जिद में तीन मकतब चलते हैं, एक मकतब सुबह और दो मकतब मगरिब से ईशा तक। जो सुबह मकतब चलता है वो आफिस कमर जमा उस मकतब के वालिद हैं, और जो मकतब मगरिब से ईशा चलता है बाजी आफिस जमे साहब किया उसमें रुबीना बाजी, और जो मगरिब से ईशा तक चलता है उसमें मैं खुद पढ़ाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इसका इम्तिहान हो चुका और उसके रिजल्ट हमारे सामने मौजूद हैं। अब मैं बिना ताखिर के आपके सामने उनके नतायज पेश करता हूँ कि जो सुबह में मकतब हाफिज कमरुल जमा साहब की क्लास में चलता है उस क्लास में अव्वल नंबर से पोजीशन हासिल करने वाला मोहम्मद उमेर खान वल्द मोहम्मद मोइनुद्दीन ये अपने वालिद के साथ आए और अपना इनाम ले, और मैं इस इनाम को हाजी अलीबुद्दीन साहब से गुजारिश करता हूँ कि इसे अपने हाथों से इनाम दिया जाए। मैं हाजी अलीबुद्दीन साहब से बच्चों के हौसला अफजाई के लिए ये बच्चे अपने वालिद के साथ आए, आपके घर के कोई सरपरस्त इस बच्चे को एक बेड बाथरूम सेट और एक जानवर दी जा रही है और साथ में कुरान करीम। इस बच्चे ने इस साल कुरान नाजरा मुकम्मल किया है। अब जो मकतब मगरिब से इशा तक चलता है मस्जिद में उसमें अव्वल पोजीशन से हासिल करने वाली तलबा सुबहाना परवीन वल्द मोहम्मद रियाज जनाब हाजी अब्दुल रशीद साहब से गुजारिश करता हूँ कि इस बच्ची को अपने हाथों से औसत जाए की जाए। इस बच्ची को एक जानवर और बेडरूम सेट दिया जा रहा है। अब जो मकतब हाजी जमील साहब के मकान पर चलता है उसमें अव्वल पोजीशन से हासिल करने वाली बच्ची जो अव्वल नंबर से पोजीशन हासिल की है, जो मकतब हाजी जमील साहब के मकान पर चलता है, वो बच्ची का सोफिया अंजुम वल्द मोहम्मद सरफराज साहब है, ये बच्ची अव्वल पोजीशन हासिल की है। मैं हाजी हाफिज़ शमीम साहब से गुजारिश करता हूँ कि इस बच्ची को अपने हाथों से अब जो बच्ची मकतब सुबह के वक्त में जो दुआम पोजीशन से हासिल की है उस बच्चे का नाम मोहम्मद इंतखाब आलम वल्द मोहम्मद इफ्तिखार, ये बच्चे अपने वालिद के साथ आए और अपना इनाम मुफ्ती अकरम साहब से ले। इस बच्चे को होट पोट और जानमाज दी जा रही है।
अब जो मगरिब में दुवम पोजीशन से हासिल की है उस बच्चे का नाम मोहम्मद सरमद दिया जाए। यहीं रोती सिरा वाले भी मिले। जो बच्ची दुवम पोजीशन हासिल की है उसका नाम जिक्रा वल्द नईमुद्दीन, ये अपने वालिद के साथ आए। ये बच्ची जो बच्ची सुवम पोजीशन हासिल की है उसका नाम तूबा वल्द मोहम्मद राशिद, ये अपने वालिद के साथ आए। ये बच्ची ने सुवम पोजीशन हासिल की है तूबा मोहम्मद राशिद। मैं हाजी नईमुद्दीन साहब से गुजारिश करता अलीमुद्दीन साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने हाथों से बच्चे को इनामात दें। जो बच्ची सुवम पोजीशन हासिल की है, जो बच्चा सुवम पोजीशन हासिल किया मोहम्मद यूसुफ मोहम्मद आलिम, ये बच्चा सुवम। मैं अब्दुल रशीद साहब से गुजारिश करता हूँ कि इन्हों अपने हाथों से बच्चों को इनामात दें। मोहम्मद यूसुफ मोहम्मद आली अपने वालिद के साथ आए। ये मदरसा दारुल उलूम के सदर है, जो नागपुर शहर का मशहूर व मारूफ इदारा है। अल्लाह इनके उम्र में और इनके कारोबार में खूब बरकत अता फरमाए। जो बच्चा सुवम पोजीशन हासिल किया है मोहम्मद सऊद वल्द मोहम्मद राशिद, ये अपने वालिद के साथ आए और अपना। मैं हाजी जमील साहब से गुजारिश करता हूँ कि इस बच्चे को अपने हाथों से हौसला अफजाई की जाए। जो बच्ची सुवम पोजीशन हासिल की है उसका नाम तूबा वल्द मोहम्मद राशिद है। मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि अभी गुज़िश्ता महीने शहर नागपुर दारुल उलूम मोमिनपुरा का एक दीनी इजलास हुआ, जिसमें हमारे तलबा मकतब अमीरुल्लाह के बच्चों ने उसमें हिस्सा लिया और माशाल्लाह उसमें हमारे बच्चों ने अच्छा प्रोग्राम पेश किया। दारुल उलूम के स्टेज पर प्रोग्राम पेश करना कोई मामूली बात नहीं है, उसके लिए बड़ी जद्दोजहद करना पड़ता है, क्योंकि मकतब के निगरा हमारे साथ मौजूद है, उन्हें मालूम है कि इसमें सेमीफाइनल क्वार्टर फाइनल हुआ तब जाके वो बच्चों ने प्रोग्राम पेश किया। और दारुल उलूम की जानिब से उन्हें हौसला अफजाई के लिए एक मेडल और एक शील्ड दी गई। अब वही शील्ड देने के लिए मैं हाजी अलीमुद्दीन साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने हाथों से उस बच्चे को हौसला अफजाई के लिए एक मेडल और शील्ड दे। मैं आवाज़ देता हूँ मोहम्मद सरमद मोहम्मद आसिम, इस बच्चे ने दारुल उलूम के जलसे में अपना प्रोग्राम पेश किया था, ये अपने वालिद साहब के साथ आए। हाँ, शिप शील्ड। अब मैं अब्दुर्रहमान को आवाज़ देता हूँ। इस बच्चे ने भी अपना प्रोग्राम दारुल उलूम में पेश किया था,
वो भी अपना इनाम ले ले दारुल उलूम की तरफ से। अब्दुल रशीद साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने हाथों से इस बच्चे को एक शील्ड दे। जो बच्चियों ने दारुल उलूम के जलसे में यानी फारूक नगर टेका ग्राउंड में अपना प्रोग्राम पेश किया था, उनका जो इनाम है वो कल हफीज़तुस सालिहात हिफ्ज़ुल ईमान में उनका प्रोग्राम रखा गया है सुबह 10 से 11 बजे तक। जो अपने मकतब की बच्ची ने प्रोग्राम पेश किया था उनका इनाम इंशाअल्लाह हिफ्ज़ुल ईमान में दिया जाएगा। और दो बच्चे मोहम्मद सऊद को आवाज़ देता हूँ कि वो मुफ्ती अकरम साहब से अपना इनाम ले ले। मैं मस्जिद के सदर साहब से गुजारिश करता हूँ अब्दुल हफीज़ साहब से कि वो यहाँ आए और अपने हाथों से बच्चों को इनाम दे। इंतखाब को आवाज़ देता हूँ कि वो आए और मस्जिद के सदर अब्दुल हफीज़ साहब से अपना इनाम ले लें। इसी तरीके से दारुल उलूम मोमिनपुरा ने मुअल्लिम हजरात के लिए भी हौसला अफजाई के लिए एक शील्ड का इंतज़ाम किया है। हम उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें इस काबिल समझा कि हमने बच्चों को इस तरीके से तैयार किया। अब मैं हाफिज़ कमरुज़्ज़मा साहब को बुलाता हूँ कि वो अपना इनाम मुफ्ती अकरम साहब से ले ले। और इनको एक घड़ी भी दी जा रही है इंतज़ामिया के तरफ से मुअल्लिम हजरात के लिए। अब इसी तरीके से मुअल्लिमा हजरात के लिए भी इंतज़ाम किया गया है। और मैं मुफ्ती अकरम साहब से गुजारिश करूंगा कि हाफिज़ आसिफ साहब का भी इनाम अपने हाथों से दे। इसी तरीके से मौजन साहब के लिए भी घड़ी का इंतज़ाम किया गया है। मैं हाजी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने हाथों से मौजन साहब को मैं हाजी जमील साहब से ये हमारे मस्जिद के मौज़िन साहब है जो कई सालों से इस मस्जिद की खिदमत कर रहे हैं। अल्लाह इनकी उम्र में और इनके घर में खैर बरकत अता फरमाए। इसी तरीके से मुअल्लिम बाजी आफरीना बाजी के लिए भी इंतज़ाम किया गया है घड़ी का। मैं मौलाना फुरकान और एक मुसल्ले का मैं मौलाना फुरकान को आवाज़ देता हूँ कि वो इनाम ले ले।
मौलाना फुरकान और इस साल जो बच्चों ने नाजरा मुकम्मल किया गया है उसके लिए भी घड़ी का इंतज़ाम किया गया है। मोहम्मद उमेर इस बच्चे ने इस साल नाजरा मुकम्मल किया है इसके लिए भी घड़ी का इंतज़ाम है। और एक बच्चे और कौन है? और एक जिक्रा भी मैं गुजारिश करता हूँ मस्जिद के सदर साहब से कि वो अपने हाथों से इस बच्चे को हौसला अफजाई के तहत इनाम दिया जाए। सोफिया अभी इसकी अभी ये इसका कुछ आया नहीं, अगर आता है तो कल इनको दे दे जाए। इसी तरीके से पांच बच्चियों के लिए नकाब का इंतज़ाम किया गया है जो जनाब हाजी जमील साहब के मकान पर जो बड़ी बच्ची आती है मकतब पढ़ने के लिए उनके लिए। सिदरा के लिए नकाब का इंतज़ाम किया गया है। शिफा नाज सोफिया जिक्रा बरीरा शिफानाज शिफानाज इनके लिए नकाब का इंतज़ाम किया गया। इसी तरीके से बच्चों के उमूमी इंतज़ाम इनाम का भी इंतज़ाम किया गया है। जो क्या बच्चे हैं बस लग रहा है सब जा रहे हैं। बच्चों के लिए उमूमी इंतज़ाम भी किया गया है इनाम का जिसमें एक तस्बीह और एक पानी की बोतल दी जा रही है। अब मैं जो मकतब मगरिब बाद चलता है इस मस्जिद में उस बच्चों को आवाज़ देता हूँ। सुबहाना परवीन बिन्त रियाज सुबहाना परवीन बिन्त मोहम्मद रियाज तहरीमा अंजुम बिन्त मोहम्मद फैजान जिस जिसका नाम लिया जा रहा है वो अपना इनाम ले ले। अल्फिशा नमरा अब्दुल रहमान मोहम्मद सरमद मोहम्मद यूसुफ मोहम्मद सोहेम मोहम्मद राशिद खुशनुमा अलीफा अंजुम आलिया कौसर मोहम्मद फैज अरुशुमा जैद मोहम्मद अरमान मोहम्मद अरकान मुस्कान सना हसीब अदनान निदान वलिया हसनैन मोहम्मद रिजवान मोहम्मद मोहम्मद सामिया जाना
जो मतलब सुबह चलता है मोहम्मद जावेद, मोहम्मद वाजिद, मोहम्मद इसराफिल, अब्दुल अहद, ये बच्चे सुबह वाले हैं, जिसका नाम पुकारे जल्दी जल्दी आ जाए। मोहम्मद वाजिद, अब्दुल अहद, मोहम्मद इब्राहिम आ जाए। दिलशाद, दिलशाद मोहम्मद, दिलशाद जाना। मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद आसिफ छोटा। मोहम्मद सऊद, मोहम्मद साद, मोहम्मद अज्जद, मोहम्मद उबेद, मोहम्मद असलम, मोहम्मद ताजीम, मोहम्मद अरमान, असद रजा, मोहम्मद असलम, मोहम्मद समीर बेटा दुआ के बाद उठना, दुआ दो मिनट। मोहम्मद उमेर, दो मिनट में दुआ होंगी। आप सभी हजरात तशरीफ रखें, इंशाल्लाह इस प्रोग्राम का इख्तिताम दुआ पर होगा। मोहम्मद मोईज, मोहम्मद शाहिद, मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद अल्तमस, ताहिर हुसैन, इंतखाब आलम, मोहम्मद आसिफ वल्द, मोहम्मद परवेज, जो मकतब हाजी जमील साहब के घर चलता है, उन मकतब के बच्चियों के नाम ये है। जिक्रा, जिस बच्चे का नाम पुकारा जा रहा है वो चले जाए। जिक्रा, सोफिया, शिफा, बरीरा, शिफा नाज, बरीरा, बुशरा, जोया, अलीशा, आयशा, शिफा, फैजान, सुफियान, साद बिन तूबा, आशना, जोया। आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि इस दुआ का इख्तिताम, इस प्रोग्राम का इख्तिताम दुआ पर होगा। इनाम, समरीन, सोफिया, माहिरा, निखत, सुनेरा, ए बेटा सब अपनी जगह पर बैठ जाए, किसी को बाहर जाने ना दे। हो गया बेटा सब, हो गया, दुआ कराओ, दुआ करा दो, पूरा सब बैठो और दुआ कराओ बेटा। ए बेटा खामोश हो जाओ आप, ए बेटा खामोश हो जाओ, बैठ जाओ, जिसको नहीं मिला है उसको इनाम अभी दे देंगे। चलो दुआ करो, दरूद शरीफ पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, ख़ताओं को, लगदिशों को दरगुजर फरमा। अल्लाह जो आज जलसा हुआ, अल्लाह तमाम मुंतजमीन को बेहतरीन बदला अता फरमा।
तलबा ने, असातिज़ा ने, ज़िम्मेदारान ने कोशिशें की। अल्लाह इस जलसे की कामयाबी के लिए जिन्होंने दामे दिरमे सुखने तआवुन फरमाया, अल्लाह बेहतरीन बदला अता फरमा। बच्चों के वालिदैन को बेहतरीन अजर अता फरमा। खूब करम रहमत और आफियत वाला मामला फरमा। इन बच्चों को वालिदैन के लिए फरमाबरदार, इताअत गुज़ार और आँखों की ठंडक बना। हम सब के वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा, दर्जात को बुलंद फरमा, जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमा। अगर हयात हैं तो मज़ीद सेहत व आफियत अता फरमा, बीमारियों से शिफा अता फरमा। जिन हजरात ने दुआओं के लिए कहा, अल्लाह उन्हें उनकी दुआओं को कबूल फरमा, खजाने गैब से फैसले फरमा, उनकी हाजात को अपने फजल से पूरा फरमा, हमारी दुआओं को कबूल फरमा। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलु बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।